नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रत्नेश आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल बीएनएस होम्योपैथी पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कॉम्बिनेशन 6 कफ कोल्ड और कैटरर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही खास, बहुत ही नॉलेजफुल है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और मेरे साथ चैनल पर बने रहें। पर वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कॉम्बिनेशन 6 कफ कोल्ड कैटरर, इससे होने वाले लाभ, इसका डोज और इसके उपयोग के बारे में। दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कॉम्बिनेशन 6 कफ कोल्ड कैटरर सर्दी जुकाम और खांसी के विभिन्न लक्षणों में तुरंत राहत देने की एक प्रभावी मेडिसिन है। ये दवा सर्दी जुकाम, गले में खराश, सिर दर्द, छाती में दर्द, ब्रांकाइटिस और तेज बलगम युक्त खांसी में विशेष उपयोगी है। यह दवा टांसिल को ठीक करता है, गले की खराश और जकड़न को कम करता है, नाक से गाढ़े पीले रंग का स्राव और नमकीन बलगम युक्त स्राव से राहत प्रदान करता है और बंद नाक को खोलकर सूखी और कठोर बलगम युक्त खांसी से राहत प्रदान कर गहरी सांस लेने की प्रक्रिया, श्वसन क्रिया को सुगम बनाता है। दोस्तों, यह दवा सर्दी जुकाम और खांसी खराश के विभिन्न लक्षणों में लाभ के साथ ही साथ सिर में दर्द, छाती में दर्द, ब्रांकाइटिस और तेज खांसी में विशेष उपयोगी है। दोस्तों, इस दवा के कंपोजिशन पर ध्यान दें तो यह दवा कालीम्यूर 3x, नाइट्रम्यूर 6x, फेरमफास 3x, नाइट्रम सल्फ 3x और मैकफास 3x को मिलाकर बनाई जाती है। ये दवा बायो कॉम्बिनेशन 6 बड़ों को 4 गोली की मात्रा में दिन भर में 3 से 4 बार और बच्चों को इसकी आधी मात्रा में लेने की सलाह दी जाती है। दोस्तों, ये दवा बायो कॉम्बिनेशन 6 SBL कंपनी की 500 ग्राम के पैक में और इसका छोटा पैक 25 ग्राम का पैक 95 रुपए की कीमत में होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन स्टोर्स पर आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था होम्योपैथिक मेडिसिन बायो कॉम्बिनेशन 6 कफ कोल्ड कैटरर, इससे होने वाले लाभ, इसके डोज और उपयोग से जुड़ी हुई बातें। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं। अपने सुझाव, किसी शिकायत या समस्या को कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर पहुंचाएं। वीडियो को लाइक करें, अपने घर परिवार, अपने हित मित्र, अपने फ्रेंड सर्किल में वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। दोस्तों, आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों, होम्योपैथिक इलाज और इससे जुड़ी समस्त जानकारियों के लिए आप हमारे दूसरे चैनल डॉक्टर रत्नेश कुमार सिंह पर जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। जो भी पशुपालक भाई इस वीडियो को देख रहे हैं वे हमारे एक अन्य चैनल वेटनरी होम्योपैथी, जहां पर पशुओं के होम्योपैथिक इलाज से संबंधित समस्त जानकारी आपकी अपनी भाषा हिंदी में सहज और सरल रूप में दी जाती है, उस चैनल पर भी जरूर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, नए वीडियो, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।